अरे भैया भैया, आगे तो सीढ़ी आने वाली है और ये वाली कार कहीं नीचे गिर के टूट ना जाए। अरे नहीं छोटे, ऐसा कुछ नहीं होगा। ये वाली कार ना बहुत ही लेटेस्ट कार है। अरे भैया, कार लेटेस्ट तो क्या हुआ, ये गिर के टूट नहीं सकती है क्या? अरे छोटे, तू तो बहुत ही ज्यादा डरता है। अभी देख, हम ना इस सीढ़ी को आराम से पार कर लेंगे और हमें कुछ भी नहीं होगा। अरे भैया, ये क्या, हमने तो सीढ़ी आराम से पार कर ली और हमें सच में कुछ भी नहीं हुआ। अरे वही तो छोटे, तू खामखा डरता है। दोस्तों, अगर आपको हमारी ये कार अच्छी लगी ना तो इस वीडियो पे लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना।